أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون صدق الله العظيم. السلام علیکم معزز سامعین, سال 2022 کی یہ پہلی رائڈ اس وقت سٹارٹ ہو چکی ہے اور میں اس وقت روانہ ہوا ہوں اپنے ہوم ٹاؤن بہاول پور سے فورٹ منرو کے لیے. فورٹ منرو کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ فورٹ منرو ساؤتھ پنجاب میں ایک ہل اسٹیشن ہے جو کہ ڈسٹرکٹ ڈیرہ غازی خان کے قریب ہے. فورٹ منرو سطح سمندر سے تقریباً 1900 میٹر کی بلندی پر ہے اور یہ ہل اسٹیشن کوہ سلیمان کے ماؤنٹین رینج میں واقع ہے. اور میں اپنے اس سفر کا آغاز کرتا ہوں اللہ رب العزت کے نام کے ساتھ. امید ہے آپ سب لوگوں کو میری یہ چھوٹی سی کاوش بہت پسند آئے گی. اور آج کی رائٹ میں ہم ڈسکس کریں گے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو سب سے بڑی کون سی دولت دی ہے اور وہ دولت کیا ہے, اور اس کے علاوہ ہم بات کریں گے کہ ہماری زندگی کا مقصد کیا ہے اور زندگی میں پیشن کا کہاں تک تعلق ہونا چاہیے. ہمارے ساتھ جڑی رہیے اور آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو اینڈ تک ضرور دیکھیے گا. ڈسکلیمر کے طور پر میں یہ پہلے بتاتا چلوں کہ میں کوئی اسکالر یا کوئی تجزیہ نگار یا کوئی اسپیکر نہیں ہوں, بلکہ میں ایک مفکر ہوں اور یہ میری ایک چھوٹی سی کاوش ہے کہ میں اپنے خیالات اور اپنی سوچ کو آپ لوگوں تک پہنچاؤں. اور اگر میری باتوں سے انجانے میں کسی کی دل آزاری ہو یا کسی کو کوئی بات ناگوار گزرے تو اس کے لیے میں آپ سب سے پہلے ہی نہایت معذرت خواہ ہوں. اور اس وقت ہم دریائے ستلج کو کراس کر رہے ہیں. دریائے ستلج ان دریاؤں میں سے ہے جو انڈیا سے, یعنی کہ ہماری نیبرنگ کنٹری سے, بھارت سے پاکستان میں انٹر ہوتا ہے. اس وقت ہم لودھراں شہر سے کراس کر رہے ہیں کہ یہاں پہ جہانگیر ترین صاحب کے جو فارمز ہیں, مینگو فارمز, وہ بہت مشہور ہیں اور ان کے آم جو ہے وہ بہت پسند کیے جاتے ہیں. اور انشاءاللہ یہ لودھراں شہر کراس کر کے میں آگے کسی جگہ پہ نماز فجر کے لیے بھی رکتا ہوں. جی تو ناظرین, اس وقت ہم لودھراں سے تھوڑا سا آگے آئے ہیں. میں پریئر بریک لے رہا تھا نیشنل ہائی وے 5 پہ سفر کنٹینیو کرتے ہوئے. مجھے امید ہے کہ میں نام غلط نہیں لے رہا ہوں گا. اور اس وقت صبح جو ہے وہ اپنے رنگ بکھیر رہی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک پیچ آیا ہے جہاں پہ روڈ ابھی خراب ہے, تو یہاں پہ ہمیں تھوڑا سا احتیاط سے اور تھوڑا سلو رائڈ کرنی ہوگی. لیجیے, تھوڑا سا پیچ تھا, مجھے لگا شاید کافی زیادہ ہے تو یہ سٹارٹ ہو گئی. ٹھیک ہے, خیال سے جو حقیقی دولت اللہ تعالیٰ نے انسان کو دے کے اس دنیا میں بھیجا ہے وہ ہے آزادی. تو جو دولت اللہ تعالیٰ نے انسان کو دی ہے اسے
अगर हम यूं समझें कि कुछ करने की आज़ादी, ये अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है और बहुत बड़ी दौलत है जो अल्लाह ताला ने इंसान को अता की है कि इंसान आज़ाद है अपने मामलात में। बस जो दौलत अल्लाह ताला ने इंसान को दी है वो मेरे ख़्याल से कुछ करने की आज़ादी है। आपने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है, आपने क्या खाना है, क्या पहनना है, क्या काम करना है, रिस्क कैसे हासिल करना है और ज़िंदगी कहाँ और किन कामों में खर्च करनी है, ये अल्लाह ताला ने आपको दौलत दी है। हर इंसान चाहे वो अमीर हो या गरीब हो उसके पास ये दौलत मौजूद है। तो बात करते हैं कुछ करने की आज़ादी। मैं क्या खाता हूँ, मैं क्या पीता हूँ, मैं क्या करता हूँ, मैं कौन से अमल करता हूँ, नेकी और बदी, बुराई और अच्छाई, ये कॉन्सेप्ट बाद में आएगा। अल्लाह ताला ने जब इंसान को पैदा किया इस दौलत के साथ तो अल्लाह ताला ने इस तरीका बताने के लिए अम्बिया इकराम को भेजा। तो तमाम अम्बिया इकराम ने आकर यही पैगाम दिया कि अल्लाह एक है और उसी की इबादत करें, और जो कवानीन अल्लाह ताला ने उन पैगंबरों के ज़रिए हम तक पहुँचाए उन कवानीन के मुताबिक अपनी ज़िंदगी गुजारें। मैंने ये सोचा कि ये जो मैं अपनी फ्रीडम दे रहा हूँ इसके बदले मुझे मिल क्या रहा है। मैं आपके सामने मिसाल देता हूँ कि एक मैं जॉब कर रहा हूँ जिसका मुझे मंथली 1,00,000 रुपया अगर मिल रहा है, तो एक दूसरी जॉब मुझे अगर मिल सकती है जिसमें मुझे ये आज़ादी है कि मैं सुबह 9 बजे जाऊँ और शाम को 5 बजे मुझे छुट्टी हो जाएगी, और वो जॉब मुझे कम पैसे दे रही है, 70,000 या 60,000 मिसाल के तौर पर। तो अब आप सब लोगों से मैं ये सवाल पूछता हूँ कि आप क्या कहेंगे कि दौलत किस में ज़्यादा है, जो दफ्तर मुझे 8 बजे या 10 बजे घर भेज रहा है वो ज़्यादा पैसे दे रहा है, और जो दफ्तर मुझे 5 बजे छुट्टी दे रहा है वो कम पैसे दे रहा है। लेकिन बात ये है कि मुझे पैसे मिल रहे हैं ज़्यादा या कम, इसको दौलत नहीं कह सकते आप। जो आपकी दौलत है वो आपकी फ्रीडम है। मिसाल के तौर पर जब आप जॉब करते हैं तो आपने क्या पहनना है, आपकी ड्रेसिंग कैसी होगी, आपकी पर्सनैलिटी कैसी होगी, आपका रवैया कैसा होगा कस्टमर्स के साथ, आप कितने बजे आएंगे, आप कितने बजे वापस जाएंगे, आपको कब छुट्टी मिलेगी, ये सब वो तय करेंगे। मैं नहीं तय कर सकता क्योंकि मैंने अपनी हकीकी दौलत फ्रीडम को उनके पास गिरवी रख दिया। तो मालूम ये हुआ कि वो जो पैसे मुझे मिल रहे हैं क्या वो दौलत है, नहीं। तो दौलत क्या थी, दौलत ये थी कि मेरे पास कुछ करने की आज़ादी हो। तो अल्लाह ताला ने जब इंसान को भेजा था तो कुछ करने की आज़ादी देगी, द पावर टू डू एनीथिंग। तो ये जो दौलत मेरे पास थी, हर इंसान उस दौलत का कुछ हिस्सा खर्च करता है या पूरा हिस्सा खर्च करता है ज़िंदगी के पहिए को रवानवा रखने के लिए, उन पैसों की खातिर जो यहाँ इस दुनिया में हमें चाहिए। बात ठीक हो गई। अब बात करते हैं कि कितने पैसे चाहिए। ये जो बात है वो आज आप लोगों ने डिसाइड करनी है। मैं सब दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि आप लोग एक दफ़ा ज़रूर सोचिए कि क्या जो आप कमा रहे हैं उसमें आपका गुजर बसर हो रहा है, आसानी से हो रहा है, मुश्किल से हो रहा है। तो उस पावर टू डू एनीथिंग जो आपके पास दौलत है कुछ करने की, उसमें और इन पैसों में एक बैलेंस करने की कोशिश करें। तो जिस वक्त आप अपनी ज़िंदगी में पैसों और दौलत के दरमियान एक बैलेंस करने में कामयाब हो जाएंगे तब आपका कामयाबी की तरफ ये पहला कदम होगा। और मैं आपको एक सच्चा वाकया सुनाता हूँ। हमारे एक दोस्त थे एक कंपनी में जहाँ मैं काम करता था, तो कुछ प्रोजेक्ट्स के सिलसिले में तकरीबन 5 से 6 माह
उनकी रूटीन ऑफिस में ये रही कि वो रात को 10-11 बजे यहाँ से जाते थे और सुबह 9 बजे 8 बजे आ जाते थे। तो उनके बच्चे थे जो कुछ ही माह के थे या कुछ साल के थे शायद, तो 5-6 महीने के बाद आप सब लोग यकीन करें कि बच्चों ने अपने वालिद को पहचानने से इनकार कर दिया। वो नहीं जानते थे कि ये शख्स कौन है जो हमारे घर में, हम सो रहे होते हैं तब आता है और जब हम सुबह उठ रहे होते हैं तो ये चला जाता है। इस वाक्य को बयान करने का मकसद सिर्फ ये था कि आप लोग ये सोचें और अभी से फैसला करें कि आपने ज़िंदगी में हासिल क्या करना है, आप किस मकसद के लिए ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अगर तो ज़िंदगी में आपका मकसद दौलत कमाना है, और दौलत नहीं बल्कि पैसे कमाना है, तो सही है, आप उस मकसद के लिए ज़िंदगी गुजारें। और ज़िंदगी में अगर आपका मकसद पैसे कमाना नहीं बल्कि अपने लिए आसानी पैदा करना है, या ज़िंदगी में अगर आपका मकसद पैसे कमाना नहीं बल्कि अपने लिए आसानी पैदा करना है, या उन लम्हात के लिए वक्त निकालना है जो नहायत कीमती हैं, फैसला आपका, ज़िंदगी आपकी, इस नाचीज़ का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ अपने ख्यालात, अपनी सोच को आप तक पहुंचाना है। सफ़र हमारा जारी है और इस तरफ आप देख सकते हैं ये आम के बागात आपको नज़र आ रहे होंगे और इस तरफ आपको खेत नज़र आ रहे होंगे। मुल्तान से इस वक्त हम 15 किलोमीटर की दूरी पे हैं और उसके बाद हम मुल्तान से लेफ्ट हो जाएंगे जहाँ से हम डेरा गाजी खान वाले रोड पे लग जाएंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं कि सूरज जो है वो काफ़ी उफक से ऊपर आ चुका है और इस वक्त रोशनी अच्छी खासी फैल चुकी है और हल्की फुल्की ट्रैफिक में भी इजाफा आप देख रहे होंगे। लोग अपने रोज़गार और मुख्तलिफ कामों के सिलसिले में ज़िंदगी का पहिया एक दफ़ा फिर रवा दवा, एक नई सोच, एक नए जज्बे, एक नई लगन और एक नई उम्मीद के साथ एक नए दिन का आगाज़। मेरी दुआ है अल्लाह पाक से कि तमाम लोगों के लिए दिन बहुत अच्छा गुजरे और उम्मीद है कि जो काम आप शुरू करें अल्लाह के नाम से शुरू करें और अल्लाह ताला उसमें बरकत दे और आपका दिन बहुत अच्छा गुजरे। ये इस वक्त हम मुल्तान साउथर्न बाईपास को क्रॉस कर रहे हैं और अच्छा खासा दिन निकल चुका है। इस वक्त सूरज मेरे पीछे है, टाइम इस वक्त 6:30 हो चुके हैं और सफ़र अब तक हमारा बहुत अच्छा जा रहा है। हवा भी अच्छी खासी चल रही है इस वक्त, अभी तो मौसम ठीक है, यही वजह है कि हम थोड़ा अर्ली निकले थे ताकि जितना सफ़र हम दिन में सुबह होने से पहले कवर कर सकते हों वो कर लें। तो मैं उस वक्त बात कर रहा था कि हमें जो हकीकी दौलत मिली है ये आपने डिसाइड करना है कि आप उस दौलत को किस तरह कैसे खर्च करना चाहते हैं। याद रहे कि ये दौलत पैसों की नहीं बल्कि उस बात की आज़ादी है कि आप कुछ कर सकते हैं। आपने ये डिसाइड करना है कि आपको ये जो पैसे हैं ये कितने चाहिए। ज़िंदगी गुजारने के लिए तो पैसे चाहिए लेकिन पैसे कमाना ही ज़िंदगी का मकसद नहीं होना चाहिए। देखिए कितनी बड़ी बात है कि तवक्कुल सीखना है तो परिंदों से या जानवरों से सीखिए कि वह रोज़ शाम को अपना पेट भर कर जाकर सो जाते हैं और फिर सुबह एक नए उम्मीद के साथ और यकीन के साथ निकलते हैं कि जिस मालिक ने जिस राज़िक ने कल भी रिस्क दिया था वो आज भी रिस्क देगा। और रिस्क
इंसान को इस तरह तलाश करता है जैसे मौत तलाश करता है। बाग नज़र आ रहे होंगे और फिर मुल्तान, बहावलपुर, मुजफ्फरगढ़ ये रीजन है जहाँ पे भी आम जो है थोड़ा सा लेट आएगा जून की एंड में। लगी सोशल मीडिया पे मैंने कुछ पोस्ट देखी हैं जो गर्दिश कर रही हैं, जिसमें ये कहा गया कि अपने ताल्लुकात साउथ पंजाब वालों से बेहतर कर लें क्योंकि आम आ गया है। यहाँ पे आप देख सकते होंगे इस टाइम के सूरज उरूज पे है। और व्यूअर्स, आपसे मेरी ये रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब मेरे चैनल को ज़रूर कीजिएगा। अब नाज़रीन, ये आपको नज़र आ रहे होंगे कि यहाँ पे बहुत अच्छे अच्छे आम लगे हुए हैं, अभी बिल्कुल सब्ज़ हैं, कुछ ही टाइम में ये पक कर आप दोस्तों के पेट में पहुंच जाएंगे। मैं आपको बताना चाहूँ कि इस सफर में मेरे कुछ बहुत अच्छे फ्रेंड्स मेरे साथ कंपनी कर रहे हैं। कोयटा इस वक्त 620 किलोमीटर जबकि डीजी खान 73 किलोमीटर स्पीड है। इस वक्त हम दरियाए चनाब क्रॉस कर रहे हैं। आप देख सकते हैं कि ये स्टील ब्रिज है और ये इस तरफ आम के बागात हैं और नीचे दरिया चनाब। यहाँ पे जी हम नाश्ता कर लेते हैं और आगे का सफ़र किधर बाइक लगाए हैं यार, छाँव मिल जाए इधर छाँव और फिर आगे का सफ़र कंटिन्यू करते हैं जी। हमने कर लिया जी और ये होटल जो है वो बिल्कुल रिकमेंडेड नहीं है आप स्पेशली नाश्ते के लिए, तो यहाँ पर बिल्कुल मार, क्योंकि हमने देखा था बाहर से उसकी लुक एंड फील बहुत अच्छी लग रही थी और लेकिन जब हम अंदर गए तो एक तो सर्विस भी बहुत स्लो थी और उसके अलावा जो है वो खाने की क्वालिटी भी जो है वो बिल्कुल अच्छी नहीं थी। इस
वक्त हम डेरा गाजी खान से कोई आधे घंटे की मुसाफत पे हैं और सफ़र हमारा जारी है जी। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा जा रहा है, आप देखिए व्यूज़ इन्जॉय करें। सो हियर वी वाज द माइटी इंडस रिवर, ये है जी दरियाए सिंध, और इस वक्त हम दरियाए सिंध को क्रॉस कर रहे हैं। और जैसा कि आप देख सकते हैं जी, ये है जी द माइटी इंडस रिवर। यहाँ पे इस तरफ जो है ये स्टील ब्रिज है, और दरियाए सिंध की सबसे खसूसी बात यह कि जहाँ तक आप देखेंगे दूर दूर तक आपको इसमें सिर्फ पानी ही पानी नज़र आएगा, और ये पाकिस्तान को पानी मुहैया करने वाला सबसे बड़ा दरिया है। और मेरे लेफ़्ट साइड पे आप देख सकते हैं मेरे व्यूअर्स में से वो लोग जो हिस्ट्री या सिविलाइजेशंस में दिलचस्पी रखते हैं, उन्हें मैं ये रेकमेंड करूँगा कि इंडस वैली सिविलाइजेशंस को ज़रूर स्टडी करें, क्योंकि ये जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है, इट इज़ अमंगस्ट वन ऑफ द वर्ल्ड्स ओल्डेस्ट एंशंट सिविलाइजेशन, और ये इंडस वैली सिविलाइजेशंस में काफ़ी रीजन आते हैं। ये एक चलें इस पर इंशाल्लाह किसी वीडियो में मैं कंप्लीट डिटेल में आपको इंडस रिवर के बारे में बात करेंगे हम। व्यूज़, जैसे ही हमने मुजफ्फरगढ़ को क्रॉस किया है, यहाँ पर व्यूज़ जो हैं वो बदल चुके हैं, लैंडस्केप चेंज हो गया है, और आपको रेगिस्तान और कुछ टीले नज़र आ रहे होंगे रेत के। आप देख सकते हैं मेरे राइट साइड पे बहुत बड़े बड़े टीले हैं यहाँ पे।